दोस्तों ये पुलिस वाला यहाँ पर खड़ा था कि तभी एक छोटा बच्चा आता है और उसकी गन निकाल कर ले जाता है। ये पुलिस वाला उसको बच्चा समझकर कुछ नहीं कहता और उसके पीछे जाने लगता है। ये बच्चा गन को ले जाकर एक पेड़ के पास रख देता है। ये पुलिस वाला गन को उठाकर उस बच्चे के पीछे जाने लगता है, ये देखने के लिए कि आखिर ये इतना छोटा बच्चा गन लेकर क्यों भागा और फिर इसने गन को पेड़ के पास क्यों रख दिया। दोस्तों सच्चाई जानने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे, क्योंकि जब मैंने इसको देखा तो मेरे भी होश उड़ गए। गाइस ये बच्चा भागते भागते यहाँ पर आकर रुक जाता है और ये पुलिस वाला भी उसका पीछा करते हुए उसके पास आ जाता है और जब वहाँ आकर देखता है तो उस पुलिस वाले के भी होश उड़ जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर एक लड़का लड़की को चाकू से मार रहा था और उसके साथ उल्टी सीधी हरकतें कर रहा था। जिसके बाद ये पुलिस वाला उस लड़की को इशारा कर देता है, तुम घबराना मत, मैं तुम्हें बचा लूंगा। ये पुलिस वाला बहुत ही चालाकी से उसके पीछे से जाकर उस लड़के को पकड़ लेता है और इस लड़की की जान बचा लेता है।